सुप्रभात, नमस्कार, गुड मॉर्निंग। स्वागत है आप सभी का योगा एंड एजुकेशन चैनल में। साथियों, देखिए बहुत ही कड़ाके की सर्दी इस समय पड़ रही है और ये कड़ाके की सर्दी ठंडी खास करके हमारे कफ और वात को ज़्यादा प्रभावित करती है। कफ को प्रभावित करती है तो हमें सर्दी, जुकाम, बुखार, खांसी जैसी समस्याएं आ जाती हैं और जब वात को हमारे प्रभावित करती है तो हमारे शरीर के जोड़ों में दर्द, मांसपेशियों में दर्द, बैक पेन जैसी समस्याएं होने लगती हैं। और इससे हम कैसे छुटकारा पाएं, हम आप लोगों के लिए लेकर आए हैं मात्र 2 प्राणायाम, जो आप करेंगे और आप इन सारी समस्याओं का समाधान स्वयं पा सकेंगे। आपको किसी भी दवा की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। हम आपको बताएंगे कि अपने भीतर आप इस प्रचंड ठंडी से लड़ने के लिए कैसे ऊर्जा पैदा करें। और आप देखें, हम आपको बताएंगे सूर्य भेदी प्राणायाम और भस्त्रिका प्राणायाम। सूर्य भेदी प्राणायाम से हमारी ये सूर्य नाड़ी एक्टिवेट होगी और भस्त्रिका प्राणायाम से हमारा फेफड़ा शक्तिशाली होगा। तो आइए देखें 2 प्राणायाम इस प्रचंड ठंडी से बचने के लिए। तो आइए आप देखें सूर्य भेदी प्राणायाम हमें कैसे करना है। ध्यान देना, बाईं नासिका हम बंद करते हैं। दाईं नासिका से 2.5 सेकंड में गहरी सांस अंदर लेते हैं। पुनः ये जालंधर बंद और मूल बंद लगाकर कुंभक करते हैं। इसके पश्चात बंद हटाते हुए दाईं नासिका बंद करके बाईं नासिका से सांस बाहर छोड़ देते हैं। एक बार पुनः देखें कैसे करना है।